में आप सबका नए रेसिपी के साथ में स्वागत करती हूँ। आज की हमारी जो रेसिपी है उसका नाम है सैंडविच। बच्चों को देखो सैंडविच खाने का मन कर रहा है और घर में ओवन नहीं है, तो ऐसे वक्त में हम क्या करें? कोई बात नहीं, हम इसको फ्राई पैन में भी बना सकते हैं और तवे पर भी बना सकते हैं। तो चलिए आज की जो हमारी रेसिपी है सैंडविच, हम बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने एक बाउल लिया है। इस बाउल में हम डालेंगे प्याज, एकदम बारीक कटा हुआ प्याज है, छोटा सा। बाद में हम इसमें डालेंगे गाजर, इसे कद्दूकस किया है। ये ऑप्शनल है, अगर बच्चों को नहीं पसंद है तो गाजर मत डालिए, लेकिन उसका स्वाद अच्छा लगता है। बाद में हमने डाले हैं ये टमाटर, इसको भी हमने बारीक चॉप कर लिया है, इसे हम डालेंगे। बाद में हम इसमें डालेंगे हरी मिर्च, कटी हुई एक ही हरी मिर्च ली है, आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। और उसके बाद में हम डालेंगे हरा धनिया और फिर इसमें डालेंगे हम स्वादानुसार थोड़ा सा नमक, क्योंकि हम चीज़ डालने वाले हैं तो इसलिए नमक थोड़ा सा हम कम ही डालेंगे। अब हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। देखिए, हमें इसे पकाना नहीं है, क्योंकि हमें ऐसा ही बनाना है, इसलिए सैंडविच जो है ये हेल्दी रहेगा खाने के लिए। और ये जो फ्राई पैन में थोड़ा सा हल्का गर्म होगा तो उससे ये टेस्टी भी लगेगा और हेल्दी भी रहेगा। इस तरह से हमने अभी इसे मिक्स कर लिया है। अब हम इसे साइड में रख देंगे। अब हम लेंगे ब्रेड स्लाइस। एक ब्राउन ब्रेड है, मैंने लिए है। ब्राउन ब्रेड में मैं बना रही हूँ सैंडविच। पहले हम 2 ब्राउन ब्रेड लेंगे। अब उसके ऊपर हम लगाएंगे ये चटनी। ये जो चटनी है ये करी पत्ते की चटनी है, ग्रीन चटनी। अगर आपके पास ग्रीन चटनी नहीं है तो आप शेजवान चटनी भी लगा सकते हैं। और ये जो करी पत्ते की जो चटनी है ग्रीन, इसकी रेसिपी मैं अपलोड करने वाली हूँ, इसका भी हम आगे वीडियो बनाएंगे। लेकिन दोस्तों, अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन पे क्लिक कीजिए, क्योंकि उससे क्या होगा कि मेरी जो आगे की जो रेसिपी है सरप्राइज, वो आपको एक एक करके देखने के लिए मिलेगी। आपके मोबाइल पे नोटिफिकेशन आ जाएगा, इसलिए आप प्लीज़ बेल आइकॉन पे क्लिक कीजिए। ये देखिए, हमने अभी एक ग्रीन जो चटनी है करी पत्ते की लगा ली है। अगर आपके पास नहीं है तो आप शेजवान चटनी भी लगा सकते हैं। दूसरा जो स्लाइस है इसमें हम लगाएंगे टोमेटो केचप। ये जो स्लाइस है इसमें हम टोमेटो केचप लगाएंगे, तो थोड़ा सा तीखा थोड़ा मीठा, इस तरह से इसका स्वाद और भी अच्छा लगेगा। तो इसलिए प्लीज़ आप मेरे चैनल को देख रहे हैं तो बहुत ही अच्छा सैंडविच बनने वाला है, आप बना कर देखिए और मेरे यूट्यूब चैनल को जो है वो सब्सक्राइब करके आगे बढ़ाइए। देखिए, हमने अभी ये टोमेटो केचप लगा लिया है। अब हम इसके ऊपर डालेंगे कांदा, टोमेटो और गाजर का जो ये कचुम्बर बनाया है, ये हम इसके ऊपर डालेंगे। देखिए, इस तरह से ये हम इस तरह से इसके ऊपर डाल देंगे। आप एक बार बना के देखिए, ये बिल्कुल कच्चा भी नहीं लगेगा और अच्छा लगेगा इस तरह से। और ये जो रेसिपी है हमारी तुरंत बन जाती है, इसे ना हमने तेल का इस्तेमाल किया है ज़्यादा, इसलिए ये रेसिपी जो है तुरंत और हेल्दी है। इस तरह से हम अभी ये सब ब्रेड पे इस तरह से लगा लेंगे। अब हम ये जो दूसरा जो स्लाइस है इसके ऊपर भी ये चटनी लगा लेंगे, ग्रीन चटनी, इस तरह से। देखिए, इस तरह से हम ये ग्रीन चटनी लगा लेंगे। बाद में हम ये जो दूसरा स्लाइस है इसको हम टोमेटो केचप लगाएंगे इस तरह से। अब हमने पहले जो इस स्लाइस के ऊपर हमने सब कचुम्बर डाला है, इसके ऊपर हम डालेंगे चीज, कद्दूकस करके इसके ऊपर हम इस तरह से चीज डालेंगे। देखिए, दोनों की स्लाइस के ऊपर हम ये चीज डाल देंगे। अगर बच्चों को ज़्यादा चीज पसंद है तो आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं या कम भी डाल सकते हैं। मैंने एक स्लाइस लिया था चीज़ से। अब हमने इसके ऊपर एक चीज़ डाल दिया है। अब हम डालने वाले हैं इसके ऊपर चाट मसाला।
इस तरह से हम चाट मसाला इसके ऊपर डाल देंगे। देखिए, इसलिए हमने पहले नमक कम डाला था। हमने चाट मसाला डाल दिया है। अब हम देखिए, ये जो ग्रीन कलर का ब्रेड था, हमने चटनी लगाई थी, इसके ऊपर हम ये टोमेटो केचप जो लगाए हैं वो ब्रेड लगाएंगे, और एक दूसरा जो टोमेटो केचप वाला ब्रेड है उसके ऊपर हम ये ग्रीन चटनी वाला ब्रेड रखेंगे। अब हम इसे फ्राई पैन में होने देंगे। इसके बाद में गैस लगाएंगे। एक फ्राई पैन रखा है, इसको हम अच्छी तरह से गर्म होने देंगे। फ्राई पैन गर्म हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा घी। आप इसमें बटर भी डाल सकते हैं, मैंने घी लिया है। इसको हम इस तरह से लगाएंगे। देखिए, अब हम इसमें रखेंगे ये सैंडविच। अब इसे मीडियम फ्लेम पे हम 2 मिनट होने देंगे। इस तरह से ढक्कन रख के, फिर वो अंदर से भी हो जाएगा। अब इसे देखते हैं, बीच बीच में हमें इसे देखना चाहिए। ये देखिए मस्त, इस तरह से हम इसे अभी पलटा देंगे। दूसरी साइड से भी हम इसे गोल्डन ब्राउन कलर आने तक होने देंगे। देखिए, अब हम देखते हैं, ये हमारा जो सैंडविच है ये बनकर तैयार हो गया है। एक बार ट्राई कीजिए। चीज़ भी एकदम मेल्ट हो गया है, और बच्चों को आप अगर इसे लंच बॉक्स में देंगे तो बच्चे, मुझे पता है, बार बार आपको ज़रूर बोलेंगे कि हमें सैंडविच ही चाहिए। तो फिर मिलते हैं हम नए रेसिपी